ओके सो ओके लेट्स स्टार्ट विथ द न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन वंस अगेन एंड इन दिस लेक्चर व्हाट वी विल डू लेट्स अंडरस्टैंड वी हैव ऑलरेडी स्टडीड न्यूटन्स फर्स्ट लॉ सेकेंड लॉ एंड थर्ड लॉ सो फर्स्ट वी विल सी एप्लीकेशंस ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ है ना न्यूटन्स थर्ड लॉ के एप्लीकेशंस को देखेंगे न्यूटन्स थर्ड लॉ के एप्लीकेशंस क्या क्या हैं लेट्स अंडरस्टैंड पहला वॉकिंग जो हमारा वॉकिंग है जो हम लोग चल पाते हैं हम लोग दौड़ पाते हैं ऑल ऑफ दिस इज ओनली बिकॉज ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन व्हाई सी अपने आप हम लोग मोशन में नहीं आ सकते एनी बॉडी कैन नॉट स्टार्ट मूविंग और एक्सेलरेटिंग फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम रेड इफ आई एम नाउ एट रेस्ट एंड इफ आई स्टार्ट मूविंग देन आई हैव गॉट सम वेलोसिटी Initially, my velocity was zero. Now I have some velocity. It means I have accelerated. Mera acceleration hua. And if I have accelerated, I cannot apply force on myself. Koi body khud ke force ki wajah se accelerate nahi ho sakta. Someone else has to apply force on us so that we may move. But how do we move? Let's understand. See. Suppose this is our foot and we want to move. Whenever you want to move, mostly naturally when you try to move, your legs are always tilted at some angle. Or if you want to run very fast, you are always like this. Why you are always like this? Because you want more force. Who will apply force? The force will be applied by the earth will apply force along this. If you are tilted more, then the force will apply force at a less slopy angle. Tilted होंगे तो हम लोग का पैर ऐसा होगा और हमारे पैर के परपेंडिकुलर फोर्स लगता है तो जितना हमारा पैर टिल्टेड होगा उतना ज्यादा टिल्टेड फोर्स लगेगा अर्थ एज अ रिजल्ट व्हाट विल हैपन Suppose this angle is theta, so you will have the component of this force along two different directions. Suppose this is the reaction force applied by the earth on us or by the floor on us. Then this is r cos theta and the component along this is r sine theta. Basically r sine theta is here balancing our weight. Otherwise, we would have fallen. So, r sin theta is balancing our weight. And r cos theta is basically giving us the acceleration in forward direction. Because this forward direction of force lag raha hai. So, this is providing you acceleration in forward direction. That's why if you see, if you are more tilted, force will be applied by the earth. And that's why you will have more component along this direction. यहाँ पे r cos theta जो होगा, वो बढ़ जाएगा. Because आपने theta को reduce कर लिया. And if you reduce theta, cos theta increases. As angle decreases, cos theta increases. तो इसलिए दौड़ने के समय आप ज्यादा झुक जाते हैं ज्यादा पैर को टिल्ट करते हैं और नॉर्मली चलते समय कम टिल्टेड भी हो तो वी आर एबल टू वॉक सो दिस वॉज वॉकिंग बट हाउ इट इज रिलेटेड विथ न्यूटन्स थर्ड लॉ सी व्हाट इज हैपनिंग व्हेन वी वांट टू वॉक और रन वी पुश अर्थ इन दिस डायरेक्शन विथ आर फोर्स And if we push the earth, earth will also apply force on us. है ना? अगर हमने force लगाया, earth छोड़ देगा क्या? Earth भी लगाएगा.
और कितना लगाएगा? जितना हमने लगाया उतना ही लगाएगा. किधर लगाएगा? ऑपोजिट में लगाएगा. दिस इज न्यूटन्स थर्ड लॉ. व्हाटएवर फोर्स वी अप्लाई ऑन अर्थ, द अर्थ विल अप्लाई द सेम अमाउंट ऑफ फोर्स इन ऑपोजिट डायरेक्शन. दिस इज न्यूटन्स थर्ड लॉ. सो दैट इज व्हाई वॉकिंग इज ऑल्सो एन एप्लीकेशन ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन. यस ओके. सो दिस वॉज द फर्स्ट एग्जाम्पल. आई होप यू हैव अंडरस्टूड. प्लीज कॉपी इट फर्स्ट. Next, we will see one example of a block of mass M kept on the floor as one second application of Newton's third law. So here, as you can see, there is one force Mg being applied, and this Mg is applied on the block by the gravity, by the earth. So this is the earth. अगर ये mg लगाया है, किसने लगाया भाई? अर्थ ने लगाया. किस पे लगाया? ब्लॉक पे लगाया. ब्लॉक छोड़ देगा क्या? ब्लॉक विल ऑल्सो नॉट स्पेयर द अर्थ. सो द ब्लॉक विल ऑल्सो अप्लाई द सेम अमाउंट ऑफ फोर्स इन ऑपोजिट डायरेक्शन ऑन द अर्थ. दीज टू आर एक्शन रिएक्शन पेयर्स. दीज टू आर एक्शन रिएक्शन पेयर्स. If you remember, there are some important properties of action-reaction pair. The two action-reaction forces never act on same body. They never act on same body. They act on different bodies. Just a minute. Action reaction forces never act on same body. They act on different bodies. That's why you see one force acting on the block and the other force acting on the earth. Second thing, the action reaction forces act simultaneously. You cannot say that first it was the earth which applied force and then the block applied force. No, both applied force together. Even in this case, which seems very counterintuitive. It seems that we have applied force first and then earth has applied force on us. No. Even here, you applied force and simultaneously earth applied force on you. So both action-reaction forces apply or get applied at same time. So they act simultaneously. Apart from this, there is one more force acting on the body, and that is the reaction force applied by the tail. Many a times, students do have this confusion. उनके पास ये उनके मन में confusion आ जाता है कि mg है, उसी का reaction ये r है. इसलिए उसको normal reaction कहते हैं. But no, this is not true. mg r and r are not action-reaction pair. Why? Because they are acting on same body. ये mg किसने लगाया? अर्थ ने लगाया. किस पे लगाया? ब्लॉक पे लगाया. ये r किसने लगाया? टेबल ने लगाया. किस पे लगाया? ब्लॉक पे लगाया. दोनों फोर्स किस पे लग रहा है? ब्लॉक पे. So are they action reaction forces? No. Action reaction forces never act on the same body. अगर कोई एक स्टूडेंट, एक कोई लड़का है ना, उसको एक आदमी a मार के गया और उसी को बी मार के गया, क्या ये दोनों एक्शन रिएक्शन नहीं? उसको अगर ए ने मारा, उसने जब ए को मारा, तो ये एक्शन रिएक्शन है? एक पिटाई लगा उस लड़के को, दूसरा पिटाई लगा ए को, है ना? तो वो एक्शन रिएक्शन है. ये नहीं कि हमारे पास तीन लोग हैं, ए बी सी. ए भी बी को पीट के गया और सी भी बी को पीट के गया और बोले कि ये दोनों एक्शन रिएक्शन. हाउ दे आर एक्शन रिएक्शन? अरे यही एम पे एमजी लग रहा है ग्रेविटी का, आर लग रहा है टेबल का, दोनों बार पिट रहा है ब्लॉक, एंड देन वी आर सेइंग कि ये एक्शन रिएक्शन. हाउ इट कैन बी एक्शन रिएक्शन? अगर ए ने पीटा बी को, तो बी पीटेगा ए को, ये होगा एक्शन और रिएक्शन. पर ये
श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते कि दिस वन इज एक्शन एंड दिस वन इज रिएक्शन. एनी वन मे बी एक्शन एंड द अदर वन बिकम्स रिएक्शन. सिमिलरली अगर सी ने फोर्स लगाया बी पे तो बी भी फोर्स लगाया ए पे. बोथ आर एक्शन रिएक्शन. सो ये एमजी एमजी एक्शन रिएक्शन है. सिमिलरली ये आर किसने लगाया है, टेबल ने लगाया ब्लॉक पे, तो ब्लॉक पे भी लगेगा ना, ब्लॉक भी लगाएगा ना, और ब्लॉक लगाएगा टेबल पे, कितना लगाएगा, आर लगाएगा. दैट इज व्हाई दीज आर एक्शन रिएक्शन. क्यों कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स के मन में? कंफ्यूजन इसलिए आता है बिकॉज आर एंड एमजी आर इक्वल एंड अपोजिट. फॉर मेनी केसेस आर एंड एमजी आर इक्वल, अपोजिट तो दिख ही रहा. सो दैट्स व्हाई दे थिंक दैट आर एंड एमजी आर एक्शन रिएक्शन फोर्सेस. बट नो, R and mg do not need to be equal always, as we will see. For example, एक ब्लॉक रखा हुआ 10 kg का ब्लॉक है. अगर इस पे देखे mg लग रहा है भाई, इस पे mg लग रहा है 100 न्यूटन, ऊपर लग रहा है नॉर्मल रिएक्शन. आर दे इक्वल? यस, बिकॉज द बॉडी इज एट रेस्ट. सो फॉर इक्विलिब्रियम दीज टू मस्ट बी इक्वल, बट नॉट नेसेसरली ऑलवेज. फॉर एग्जाम्पल अगर हमने 10 न्यूटन ऊपर से लगा दिया तो एक्स्ट्रा 10 न्यूटन हो गया कि नहीं नीचे, तो अब रिएक्शन बढ़ जाएगा. नाउ टेबल विल अप्लाई मोर फोर्स ऑन दिस ब्लॉक टू कीप दैट ब्लॉक इन इक्विलिब्रियम, एंड दैट्स व्हाई आर हियर नाउ बिकम्स 110. एमजी स्टिल रिमेन्स 100, बट आर चेंजेस. सो दैट्स व्हाई इट्स नॉट नेसेसरी कि आर एंड एमजी आर ऑलवेज इक्वल, ये जरूरी नहीं है. सो हियर वी हैव सीन टू एग्जांपल्स ऑफ Newton's third law. Please copy this, then we will proceed to the next one. Okay, let's understand walking again. जब हम walk करते हैं, what we do? We slightly tilt our legs at some angle. It is not perfectly vertical. It is at some angle. And then what we do? We apply force on the earth. आप दौड़ना जब शुरू करते हैं, आप इमेजिन करिए आप क्या करते हैं, आप अपने पैर को थोड़ा सा टिल्ट करते हैं एंड देन यू पुश योर लेग्स बैकवर्ड. वहां पे कौन रहता है? वहां पे रहता है अर्थ, और अर्थ आपको वापस फोर्स लगाता है एंड देन यू स्टार्ट वॉकिंग. आप अपनी फोर्स की वजह से नहीं चलते. आप सोचे कि कोई स्पेस है, स्पेस पे आप चल पाए, क्या आप चल पाएंगे? नो, यू विल नॉट बी एबल. व्हाई? स्पेस में आपके पास कोई ऐसा चीज नहीं जिस पे आप फोर्स लगा सके और वो आप पे फोर्स लगाए. स्पेस पे आप स्विम कर सकते हैं ना, कोई ग्रेविटी नहीं, आप ऐसे ही. लेकिन आप वहां चल सकते हैं क्या? बहुत मैकेनिज्म लगाना होता है. हमेशा कोई चीज टच करके आपको एक धक्का देना होगा अपने आप को. आप उसको पुश करिएगा, वो आपको पुश करेगा एंड देन यू विल बी एबल टू मूव. तो हमेशा आपको खुद के चलने के लिए आपको किसी को फोर्स लगाना पड़ेगा. Here walking on the earth is like pushing the earth. When you push the earth with the force R, earth will also push you with the same force. ये R आ गया. इसके बाद इस R का दो component मैंने दिखाया. ये R के जो दो component हैं, वो basically दो अलग-अलग काम कर रहे हैं. एक तो पहला, आपको R का एक component चाहिए आपके खुद के weight को balance करने के लिए. आपको gravity खींच रही कि नहीं खींच रही? So why are you not falling down? Because the earth is applying force on you. तो अगर आप खड़े भी हैं, आप सिंपली खड़े हैं, अगर ऐसे आप खड़े हैं तो नीचे mg आपका लग रहा है, इसको बैलेंस करने के लिए अर्थ आप पे नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा है कि नहीं लगा रहा? तो उस समय ये बिल्कुल स्ट्रेट कंडीशन में है. लेकिन जब आप चलना चाह रहे हैं देन r becomes tilted at some angle. तो r को आप दो काम करना पड़ेगा. पहला, it has to travel. It has to move forward. पहले तो इसको आगे बढ़ना पड़ेगा. बढ़ने के लिए r cos theta component काम देगा. लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि रुके रहें, गिरे नहीं नीचे. So that will be r sin theta. आप ऐसे एकदम पूरा angle tilt करके चल सकते हैं क्या? नहीं. उस समय r sin theta इतना छोटा हो जाएगा कि आप गिर जाइएगा सीधा. बहुत नीचे आप झुकते हैं तो गिरने जैसा सिचुएशन बनता है. हाँ, क्यों? जो आर उस समय अर्थ लगा रहा होता है उसका जो साइन थीटा कॉम्पोनेंट है अब बहुत झुक गए, तो उसका जो साइन थीटा कॉम्पोनेंट है इतना कम हो जाता है कि वो एमजी को बैलेंस नहीं करता. उसके अलावा टॉर्क भी लगता है,
वो भी कॉन्सेप्ट है लेकिन अभी टॉप पे बात नहीं करेंगे। तो इतना कम हो गया आर साइन थीटा, क्योंकि थीटा डिक्रीज करते हैं तो साइन थीटा डिक्रीज करता है, तो इतना कम हो जाता है कि वो आपको बैलेंस नहीं कर पाता। ये आर सीटा साइन थीटा कॉम्पोनेंट एक्चुअली आपके वेट को बैलेंस कर रहा है, और ये आर कॉस थीटा कॉम्पोनेंट जो है वो आपको दौड़ा रहा है आगे। तो आप दौड़ तभी पाइएगा जब बहुत तेज आपको दौड़ना हो, तो आप देखिएगा कि आप ज्यादा टिल्टेड होते हैं, आपका पैर जो होता है ज्यादा टिल्टेड होता है, आपका एंगल जो है वो थोड़ा और झुक जाता है। क्यों झुक जाता है? कम छोटा एंगल होगा, आर कॉस थीटा बड़ा हो जाएगा, आर साइन थीटा कम होगा, वेट बैलेंस करने में दिक्कत होगा, लेकिन आपका बॉडी कभी भी उससे और नीचे नहीं जाएगा कि आप गिर जाए, है ना। तो एक ऐसा ऑप्टिमम थीटा बॉडी सेलेक्ट करता है जिसपे आप सबसे तेज दौड़ पाते हैं, इसलिए आप झुके हुए रहते हैं जब दौड़ रहे होते हैं, आपका एंगल कम रहे, आर कॉस थीटा बढ़ा रहे, और यही आर कॉस थीटा आपको आगे की ओर एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। बट ऑल ऑफ दिस इज कमिंग बिकॉज वी हैव अप्लाइड फोर्स ऑन द अर्थ। अर्थ को आप जितना ज्यादा जोर से पीछे पुश करिएगा, उतना ज्यादा फोर्स से अर्थ आपको पुश करेगा और उतनी ही तेजी से आप दौड़ पाएंगे। सो वॉकिंग और रनिंग ऑन द अर्थ इज एन एग्जाम्पल ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस। ओके, सो नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट एप्लीकेशन। नेक्स्ट वेरी सिंपल एप्लीकेशन में भी स्विमिंग, स्विमिंग इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ, और रोइंग द बोट दैट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ न्यूटन्स थर्ड लॉ। वॉट यू डू, यू पुश वॉटर बैकवर्ड, ये सो वाइल स्विमिंग यू पुश वॉटर बैकवर्ड, एंड एज यू पुश वॉटर बैकवर्ड वॉटर विल ऑल्सो पुश यू इन फ्रंट डायरेक्शन, एंड दैट्स वाई यू आर एबल टू स्विम। अगेन वाइल रोइंग द बोट ऑल्सो, जब हम लोग बोट चला रहे होते उस समय भी क्या होगा, अब नोटिस करिएगा वो पीछे की ओर चलाता है और नाव आगे जाती है। Why? It is pushing water backward and water as a result pushes you in front direction and that's why you move forward. Okay? So swimming or rowing the boat is an example of Newton's third law. But most important example is horse cart problem. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ देगा आपसे कि अगर न्यूटन्स थर्ड लॉ सही है, थिंक ऑफ दिस वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम विच मे कम इन योर माइंड ऑल्सो। सपोज दिस इज द कार्ट एंड हियर वी हैव हॉर्स, आई एम नॉट गोइंग टू मेक हॉर्स, सपोज दिस पॉइंट डिनोट्स हॉर्स। Now the question which may come, theoretical question which may be asked, is if horse applies some force on the cart, cart is also applying the same force on the horse. है ना, action reaction forces अगर true है तो horse जितना force लगा रहा है cart भी तो उतना ही force लगा रहा है, then why is it so that cart is moving towards the horse but horse is not moving towards the कार्ट। दिस में कम इन योर माइंड कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है कि हॉर्स भी लगा रहा है फोर्स कार्ट पे एंड कार्ट भी लगा रहा है फोर्स हॉर्स पे, बट व्हाई इज इट सो दैट कार्ट मूव्स टुवर्ड्स द हॉर्स बट हॉर्स डज नॉट मूव टुवर्ड्स द कार्ट, है ना। चलिए तो शुरू करते देखते हैं। अगेन द कॉन्सेप्ट इज सिमिलर, हॉर्स to move is applying force in this direction on the earth. The earth will apply force in this direction on the horse. और इस R का दो component होगा बिल्कुल उसी तरह से, एक component होगा R cos theta और एक component होगा R sin theta. ये R sin theta component जो होगा वो balance कर रहा होगा किसको, हॉर्स के वेट को, हॉर्स का जो वेट है उसके उसको बैलेंस कर रहा होगा ये आर साइन थीटा, और आर कॉस थीटा उसको आगे ले जा रहा होगा। एज अ रिजल्ट यहां पे जो रस्सी बंधी होगी या कुछ और लगा होगा जिससे ये दोनों कनेक्टेड हैं, यहां कुछ टेंशन आएगा। क्या आएगा? टेंशन, मतलब वो
पुल कर रहा है, खींच रहा है. टेंशन इज अ काइंड ऑफ पुलिंग फोर्स, तो पुल कर रहा है. तो इस तरह से टेंशन आ गया और यही टेंशन इसको खींच रहा है. अब देखिए यहां पे सोचिए कि हमारे पास दो फोर्सेस हैं, एक आर कॉस थीटा है, एक टी है. जो बड़ा होगा उधर ये हॉर्स मूव करेगा, पर सोचिए कि जब तक ये हॉर्स आगे मूव करने की कोशिश नहीं करेगा तब तक ये टेंशन आएगा ही नहीं. तो स्टार्टिंग में अगर हॉर्स खड़ा है तब ये आर कॉस थीटा भी नहीं और टी भी नहीं है. जैसे ही हॉर्स मूव करना शुरू करता है तो जितना ज्यादा वो फोर्स लगाएगा अर्थ पे उतना ज्यादा उसको रिएक्शन मिलेगा, उतना बड़ा आर कॉस थीटा उसको इधर मिलेगा. सो अकॉर्डिंगली वो कैन ही कैन मैनेज कि आर कॉस थीटा को वो टी से बड़ा बना ले. और अगर वो आर कॉस थीटा को टी से बड़ा बना लेता है तो ऑब्वियसली हॉर्स इधर मूव कर जाएगा. यहां पे क्या है, इधर खाली टी एक लग रहा है ना, इधर केवल एक टी लग रहा है और ये टी तब तक भी लग जाएगा जब तक हॉर्स उधर मूव करने की कोशिश ना करे. सो ऑल्दो दोनों सेम अमाउंट ऑफ फोर्स लगा रहे हैं बट हॉर्स पे एक एक्स्ट्रा फोर्स जो आर कॉस थीटा लग रहा है वो हॉर्स को आगे मूव कराएगा. उसके अलावा हॉर्स पे फ्रिक्शन भी लगेगा, उसके नीचे जो व्हील है, व्हील और जो अर्थ है उसके बीच में फ्रिक्शन लगेगा. तो ये फ्रिक्शन रोकने की कोशिश करता है, इसीलिए अगर आप कार्ट को खुद से खींचने की कोशिश करें इट इज डिफिकल्ट. आप जब तक एक मिनिमम फ्रिक्शन को पार नहीं करिएगा, उस फ्रिक्शन को ओवरकम नहीं कर लीजिएगा, यू विल नॉट बी एबल टू मूव द कार्ट. सो हियर फ्रॉम दिस डायग्राम इट इज वेरी क्लियर that there is no force which is acting backward जो कि इसको इधर मूव करा सके, इसलिए हॉर्स को ये खींच नहीं पाएगा. फ्रिक्शन जो आता है वो फ्रिक्शन कभी भी इधर मोशन नहीं कराएगा, वो केवल मोशन को रोकने के लिए आता है ना. एंड हेंस हॉर्स कैन नॉट मूव इन दिस डायरेक्शन एंड ओनली कार्ट ऑलवेज हियर वी विल हैव टेंशन ग्रेटर देन फ्रिक्शन, तो ये मूव करेगा आगे. और अगर टेंशन लेस देन फ्रिक्शन हो ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि फ्रिक्शन जरूरत के हिसाब से लगता है. फ्रिक्शन विल एक्ट ओनली अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट, तो जितना रिक्वायर्ड है रोकने के लिए उतना ही लगेगा. और इसका एक मैक्सिमम वैल्यू हो जाता है, मान लो इसका मैक्सिमम वैल्यू 20 न्यूटन है, तो टिल द टाइम द टेंशन इज 20 बढ़ते हुए फ्रॉम जीरो स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, अगर ये 20 तक पहुंचता है तब तक ये मूव नहीं करेगा. 20 से बड़ा होगा देन इट स्टार्ट्स मूविंग. और कैसे ये टी 20 से बड़ा होगा, हॉर्स जो है इट विल पुश द अर्थ हार्डर एंड इफ हॉर्स पुशेस द अर्थ हार्डर देन आर इंक्रीजेस, आर कॉस थीटा इंक्रीजेस, टेंशन इंक्रीजेस एंड देन इट दिस टेंशन विल बी एबल टू ओवरकम दिस फ्रिक्शन एंड दैट्स व्हाई द एंटायर सिस्टम मूव्स इन फॉरवर्ड डायरेक्शन. दैट इज हाउ वी रिजॉल्व दिस हॉर्स कार्ट प्रॉब्लम. आई होप यू हैव अंडरस्टूड, प्लीज ड्रॉ द डायग्राम. See, if you want to write the equation of the acceleration for this system, you may also write it as R cos theta minus T. This is the net force acting on the horse. And suppose we assume the mass of the horse is small m and mass of cart is capital M, then R cos theta minus T is small m into acceleration. And for this, you can write net force T minus F. Hai na? क्योंकि मोशन तभी होगा जब t बड़ा हो और f छोटा हो, तो t माइनस f इज इक्वल टू टोटल मास ऑफ द कार्ट इनटू एक्सीलरेशन. और इन दोनों को जब हम ऐड कर देंगे तो t और t कैंसिल हो जाएगा एंड वी आर लेफ्ट विद r cos थीटा माइनस f इक्वल टू कैपिटल m प्लस स्मॉल m इनटू a. सो व्हाट डज दिस मीन, इट मींस एक्सीलरेशन कम्स आउट टू बी r cos थीटा माइनस f अपॉन टोटल मास, है ना. सी द व्हाट द एंटायर सिस्टम विल मूव ओनली व्हेन एक्सीलरेशन इज पॉजिटिव, इधर तो नहीं आ सकता, दैट वी हैव सीन. सो इट मींस इट विल मूव ओनली व्हेन आर कॉस थीटा इज ग्रेटर देन एफ, तभी वो पॉजिटिव रहेगा. सो इट विल मूव इन दिस कंडीशन, प्लीज कॉपी दैट मच, है ना. व्हाइल आई एम erasing the diagram because you have already drawn the diagram, है ना, erase कर लिया मैंने. अब हम लोग एक और important चीज है उसको देख लेते हैं and that is what we call, ये भी proof पूछा जाता है school exam में,
that is Newton's second law. Newton's second law is real law. Real law. Question पूछा जाता है कि prove that Newton's second law is the real law of motion. Answer ये है कि क्यों हम लोग Newton's second law को real law कहेंगे, उसका answer क्या होगा सोचिए. क्योंकि Newton's second law से हम लोग first law और third law दोनों derive कर सकते हैं. Both first law and third law can be derived from Newton's second law. What is first law? It says ki if a body is at rest, it will remain at rest until and unless an external unbalanced force acts on it. Similarly, if a body is motion, it will remain in motion until and unless an external unbalanced force acts on it. And motion, that too, it should be in uniform motion. So basically it says that initial velocity, if it is zero, v will also remain zero if force is zero. If no force is acting, then initial velocity is zero, then final velocity is also zero. Second statement is, if it has some initial velocity, it will continue to have some same velocity provided force is zero. है ना, अगर force zero रहेगा तो ये constant velocity से move करेगा, और अगर force zero रहेगा तो शुरू में rest में था तो बाद में भी rest में रहेगा. दे यही essence है Newton's first law का. Basically when it says कि u zero है तो बाद में v zero रहेगा, और u जो भी शुरू में है वही v रहेगा provided force zero है. It means that it is simply saying that acceleration is zero if force is zero. Yes or no? क्योंकि अगर शुरुआत में कुछ u zero है और इसके पास कुछ वेलोसिटी आ गया बिना फोर्स के, मतलब इसके पास एक्सीलरेशन आ गया बिना फोर्स के, which is not possible, है ना? Similarly, अगर फोर्स नहीं लग रहा है तो वेलोसिटी चेंज नहीं हो सकता, ना तो इसका मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी चेंज हो सकता है ना डायरेक्शन. सो हाउ कैन वी डिराइव दिस फर्स्ट लॉ फ्रॉम द सेकेंड लॉ? द सिंपल स्टेटमेंट वी कैन राइट कि कि न्यूटन सेकेंड लॉ के हिसाब से एफ नेट इक्वल्स टू होता है मास इनटू एक्सीलरेशन. सो दिस इंप्लाइज अगर एफ नेट जीरो है, सपोज एफ नेट इज जीरो, इट मींस मास इनटू एक्सीलरेशन इज जीरो, इट मींस एक्सीलरेशन इज जीरो, क्योंकि मास तो जीरो नहीं होगा, सो एक्सीलरेशन जीरो होगा. एंड इफ एक्सीलरेशन इज जीरो, इट मींस वेलोसिटी इज कांस्टेंट. तो जो शुरू में वेलोसिटी था दैट विल रिमेन सेम, यस और नो? अगर शुरू में जीरो था तो फाइनली भी जीरो रहेगा, तो बॉडी रेस्ट में रह जाएगा, और अगर शुरू में कुछ वेलोसिटी था तो उसी कांस्टेंट वेलोसिटी से चलता चला जाएगा. तो दिस इज सिंपली द कॉन्सिक्वेंस ऑफ न्यूटन्स सेकंड लॉ ऑफ मोशन. एंड व्हाट अबाउट न्यूटन्स थर्ड लॉ? तो न्यूटन्स थर्ड लॉ से, थर्ड लॉ को भी न्यूटन्स सेकंड लॉ से डिराइव कर सकते हैं. हाउ वी कैन डू दैट? वी हैव ऑलरेडी डन दैट, है ना? आपको याद होगा कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का यूज करके हमने यहां पे थर्ड लॉ प्रूव किया था यूजिंग न्यूटन सेकंड लॉ. कैसे? एक बार और कर लेते हैं. सपोज वी हैव टू बॉडीज ए एंड बी, तो ये फोर्स लग रहा है फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी, एंड दिस इज फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए. सो वी क्लियरली नो कि फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर चेंजिंग रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ ए, एंड सिमिलरली फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ बी. अगर B पे लग रहा है फोर्स तो वो मोमेंटम चेंज करेगा B का, A पे लग रहा है फोर्स इट विल चेंज द मोमेंटम ऑफ A. अब हम लोग जानते हैं, वी नो दिस, कि क्योंकि कोई और बाहर से फोर्स नहीं लग रहा है, बिकॉज नो एक्सटर्नल फोर्स इज एक्टिंग ऑन दीज टू ब्लॉक्स फ्रॉम आउटसाइड, एंड हेंस टोटल मोमेंटम PA प्लस PB मस्ट बी conserved, this must be constant, and if it is constant then its rate of change of momentum, its rate of change of momentum, the sum must be zero. So d by dt of PA plus PB must be zero. Aur agar ye zero hai, agar ye zero hai, to is differentiation ko iske paas bhi bhej sakte hain aur iske paas bhi bhej sakte hain. So isse pata chal jayega differentiation of PA by dt
प्लस डिफरेंशिएशन ऑफ पीवी बाई डी टी, ये सम जीरो होगा एंड इफ इट इज सो देन फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी प्लस फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए जीरो एंड हेंस दिस इंप्लाइज फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी इज नेगेटिव ऑफ फोर्स ऑन बी ड्यू टू ए. क्या यही न्यूटन थर्ड लॉ है? क्या हमने इसे न्यूटन सेकेंड लॉ से डिराइव कर लिया? यस. क्या हमने न्यूटन फर्स्ट लॉ को भी सेकेंड लॉ से डिराइव कर लिया? यस. सो बिकॉज न्यूटन सेकेंड लॉ कैन डिराइव बोथ न्यूटन फर्स्ट लॉ एंड थर्ड लॉ, दैट्स व्हाई न्यूटन सेकेंड लॉ इज कॉल्ड रियल लॉ ऑफ मोशन. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस मच. इन टुडेज क्लास वी विल डू ओनली दिस. वी विल सी मोर टॉपिक्स इन द नेक्स्ट क्लास.